ये 150 वाट का फ्लैट लाइट रेडी मिलेगा अपने पास। 15 पीस की पैकिंग रहेगी इसकी, और 10 पीस की पैकिंग में भी आ जाएगा, 120 वाट में भी आ जाएगा, 100 वाट में भी मिल जाएगा आपको, ठीक है। रेडी स्टॉक रहेगा, क्वांटिटी की कोई कमी नहीं रहने वाला है, अभी माल उतरा है। और रोप लाइट भी मिल जाएगी आपको, ठीक है। जो 15 मीटर का जो रोल बोलते हैं, वो जो 7-8 मीटर निकलता है ना, 60 पीस का बॉक्स रहेगा। कंपनी चेक कर सकते हो आप, स्टॉक भी देख सकते हो। ऑल ओवर इंडिया डिलीवरी रहेगी, कहीं से भी हो आप, कैश ऑन डिलीवरी भी करा देंगे आपको, ठीक है।